एकदम पतला वाला टाइमिंग चेन लगाया गया है। और यह टाइमिंग चेन किस में लगता है? ये टाइमिंग चेन लगता है आपका FZ में। FZ में ये टाइमिंग चेन लगता है, लेकिन FZ का टाइमिंग चेन को इसमें लगा दिया गया है, जो कि SZ में मोटा वाला टाइमिंग चेन लगता है, ये वाला नहीं लगता है। तो कभी भी आप यामाहा का SZ को खोलिएगा तो ये चीज़ गौर कीजिएगा कि इसमें मोटा वाला लगता है, FZ का टाइमिंग चेन बिल्कुल भी नहीं लगता है। भले सेम रहता है, इसका कड़ी अगर हम गिनेंगे तो सेम रहता है, लेकिन इसमें पतला वाला नहीं लगता है, मोटा वाला लगता है। और ये भी देखिए कितना लूज है, पूरा बहुत ज़्यादा लूज है। और यहाँ से भी आप लोग को खोल के दिखाएंगे, जो टाइमिंग चेन का जो टेंशनर है इसे भी हम खोल के दिखाएंगे और आप लोग को चेक करा के दिखाएंगे कितना लूज है। चलिए इसे खोल लेते हैं और आप लोग को दिखा रहे हैं। देखिए इसे हम खोल रहे हैं, इतना ढीला कर चुके हैं, दोनों तरफ के बोल्ट को इतना ढीला कर चुके हैं, लेकिन फिर भी आप इसे देखिएगा तो ये कुछ नहीं हो रहा है। देख रहे हैं पूरा सट जा रहा है, दब जा रहा है। इसी से पता चल रहा है कि टाइमिंग चेन हमारा ख़राब हो चुका है।